देखिए यहाँ पे मैंने सारी तैयारी की है और मैं डोसा बना भी रही हूँ। अच्छा, अभी एक्चुअली बात ये ना, ठंड का समय है तो खमीर उठा नहीं है। खमीर आप देख सकते हैं यहाँ उठा नहीं है, आपको दिखा दूं मैं। तो भी मैंने बनाया है थोड़ा सा, क्योंकि सबका मन था खाने का ठंड में। आज ही मैंने कल ही रात में पीसा था, तो खमीर उठा नहीं है। इतनी अच्छी धूप नहीं मिली इसको, मतलब थोड़ा गर्म जगह पे ये खमीर उठता है, तो इस वजह से। और ये देखिए गाइज, मैं बना रही थी तो ये कह रहे ला मैं बनाता हूँ बहुत अच्छा। देखिए कितना अच्छा बनाया गाइज। पूरा ले की तरह चिपका दिए गाइज।